नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल देसी आयुर्वेदिक उपचार में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं सर्दी खांसी के लिए कुछ प्राकृतिक उपचार। दोस्तों, पहला नुस्खा है अदरक का। अदरक का एक छोटा टुकड़ा चूसने से कुछ ही देर में खांसी में राहत मिलेगी। दोस्तों, दूसरा नुस्खा है अदरक व पान का। पुरानी खांसी के लिए 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच पान का रस और उसमें थोड़ा शहद मिला दें। अब इस मिश्रण को थोड़ा गर्म करके गुनगुना होने पर इसका सेवन करें। इसे आपको रात में सोते समय लेना है। यह पुरानी से पुरानी खांसी का रामबाण उपाय है। दोस्तों, तीसरा नुस्खा है शहद और अदरक का। दोस्तों, खांसी अगर बार बार आ रही हो तो अदरक को बारीक कूटकर थोड़ा इसमें शहद मिलाकर लेने से खांसी में आराम मिलता है। इसे आप बच्चों को दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। इसे लेने के बाद लगभग 1 घंटे तक कुछ न खाएं पिएं। दोस्तों, चौथा नुस्खा है लौंग का। रात को अगर बार बार खांसी आ रही हो तो मुंह में 2 लौंग रखकर थोड़ा चबाएं, फिर मुंह में ही रखें। इससे खांसी आना बंद हो जाएगी। दोस्तों, पांचवा नुस्खा है तुलसी व अदरक का। सूखी खांसी के लिए आप 4 से 5 पत्तियां तुलसी की और थोड़ी अदरक व 8 से 10 काली मिर्च का काढ़ा बनाकर रात्रि में पिए। इससे खांसी में आराम होगा। दोस्तों, छठा नुस्खा है कफ से राहत के लिए। यदि गले में कफ या बलगम हो तो गर्म पानी में थोड़ा नमक मिलाकर पिए। इससे कफ साफ हो जाएगा और तथा गले की सूजन में भी आराम मिलेगा। धन्यवाद दोस्तों, आशा करते हैं आपको इन नुस्खों से लाभ मिलेगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो कृपया लाइक करें। ऐसे ही अन्य नुस्खों के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें।